हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिले। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियो लाने वाला हूं जो आपके जीवन को खुशहाल, सुखमय और निरोगी बनाने में मदद करेगी। चलो दोस्तों, मैं बात करने वाला हूँ सीतोपलादी चूर्ण की। ये चूर्ण सभी ब्रांड्स में अवेलेबल है और ये आपको किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। और ये एक क्लासिकल मेडिसिन है जो हजारों सालों से हमारे देश में उपयोग में की जा रही है। इसको मुख्यतः खांसी और बहुत सारी बीमारियों के लिए यूज़ किया जाता है, वो मैं आगे आपको बताता हूँ। पहले हम जान लेते हैं इसके मुख्य घटक। सीतोपलादी चूर्ण के मुख्य घटक है मिश्री, वंशलोचन, पीपली, छोटी इलायची और दालचीनी। इन सबसे मिलकर ये बना हुआ है। और दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसको लेने आप अकेला कभी भी ना लें। इसको शहद के साथ ही लें। अब हम बात करते हैं इसके लाभ की। क्या क्या लाभ करता है ये सर्दी जुकाम में बहुत काम आता है। इसको आप ले सकते हैं, लेकिन इसको लगातार ना लें क्योंकि बीच में आप इसको 1 महीने का गैप दे दें, उसके बाद में वापस चालू कर दें। और हो सके तो किसी न किसी आपके आसपास में जो वैद्य हो उसकी सलाह से ही लें। सर्दी जुकाम में इसको यूज़ किया जाता है। और खांसी हो, सूखी खांसी हो, पुरानी खांसी हो, किसी के छाती में बलगम जम गया हो, उसके लिए ये मुख्य तौर से यूज़ किया जाता है। कफ के लिए यूज़ किया जाता है। अपच के लिए, जिसको खाना सही से नहीं पचता हो, डाइजेशन सिस्टम सही नहीं हो, उसके लिए भी ये यूज़ किया जाता है। हाथ पैरों में जलन होती है किसी किसी के, उसके लिए भी ये यूज़ किया जाता है। ब्रोंकाइटिस में इसका ये उपयोग किया जाता है। अस्थमा में इसका उपयोग किया जाता है। अस्थमा मतलब सांस संबंधी जितनी भी दिक्कतें होती है उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। खून की कमी हो जाती है किसी तो उसमें भी इसको उपयोग किया जाता है। पुराना बुखार हो, कभी होता है कि कोई लंबी बीमारी के बाद भी हमारे शरीर में थोड़ा सा उसका अंश बच जाता है, तो वो पुराना बुखार होता है। हल्का बुखार रहता है किसी के, है साइनस की प्रॉब्लम होती है, उसके लिए ये काफी उपयोगी है। टाइफाइड में भी ये काम आता है। श्वास संबंधी जितने भी रोग होते हैं उनमें ये बहुत अच्छा काम करता है। बदन दर्द, थकावट, आलस्य, कमजोरी में, सूखी खांसी में ज्यादा इस्तेमाल होता है। भोजन में जिसको अरुचि रहती है उसके लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसको लेने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। 1 से 3 ग्राम को शहद के साथ या घी के साथ ले सकते हैं। अगर आप इन दोनों के साथ नहीं लेना चाहते तो घी के साथ भी ले सकते हैं। और अब एक बहुत ही जरूरी बात बता देना चाहता हूँ आपको। जिन लोगों को शुगर की दिक्कत हो, मधुमेह की प्रॉब्लम हो, उनको ये नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा मिश्री का भाग होता है, इसलिए। और बाकी सभी ले सकते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें, सपोर्ट करें मुझे। मैं आपके लिए इस तरह की और भी बहुत सारी चीज़ें लाने वाला हूँ, इसी तरह की वीडियो लाने वाला हूँ। थैंक यू।